किंबा आपणक घरे काहाकू थंडा काश नाकजाम लगी रोचे कि कौन आपण भी बाजार रो बटिका एवं कफ सिरप किणी थकी गले तेबे आज वीडियो खास आपणक पाई कहीं ना आज आम मैंने कफ सिरप एवं कफ टैबलेट घरे बनईकी रेडी करिपा ताहा भी पुणी घरे थिबा समस्त सामग्री रे बहुत सहज उपाय रे जाहाकू कि आपण 6 मास पर्यंत स्टोर करिकी मध्य रखि परिबे। नमस्कार मु लक्ष्मी रोसे विथ लक्ष्मी रे आपण मानकु अनेक अनेक स्वागत। रेसिपीटी स्टार्ट करबा पूर्वरु जदि आपण माने मो चैनल को ए पर्यंत सब्सक्राइब करि नाहंती तेबे प्लीज चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल बटन रे सिलेक्ट करि नियंतु। आ जदि फेसबुक रे देखुछंती तेबे लाइक शेयर फॉलो तो निश्चिंत करंतु। ताहले संत स्टार्ट करिपा आजिर रेसिपी कफ सिरप बा कफ बटिका बनेबा पई। एटी देखंतु प्रथमे एटी मु 100 ग्राम पाखापाखी हबो नेछि अदा जेउ अदा को कि हमें घरे नीतिदिनिया मसला भाबरे व्यवहार करिथाउ। ता सहित एटी देखंतु मु नेछि 1 इंच पाखापाखी कंचा हळदी जगार आपण 1 चमच गुंड हळदी मध्य नै परिबे। आ ता सहित एटी देखंतु मु नेछि ठीक फ्रेश कंचा अळा जदि आपण पाखरे अळा नाही तेबे अळा को आपण स्किप मध्य करि परिबे। केवल अदा और हलदी गुंडरे मध्य ए रेसिपी को आपण बनै परिबे। एबे आमे कोन करिबा ना ए सब जिंस को पोड़ीबा सेथि पई मु गैस ऊपर एमतिका गोटे स्टैंड रखि नेछि आ गैस को ऑन करी लो फ्लेम रे रखिबा आ लो फ्लेम रे रखिबा परे आमे टी रखिथिबा अदा कंचा हलदी अळा को दी दबा। अळा एठी मु गोटे ही नेछि जदि छोटो छुआ को देथिबे तेबे गोटे ही दियंतु काहेकि ना अळार स्वाद टिके पित्तालिया थाए बा कडालिया थाए तो अधिक क्वांटिटी देदेले छुआ मैंने खाइबा को पसंद करेंगे। जदि आप चाहूबे जे ए सब जिनसर बेनिफिट भी मिलू ता सहित पार्टी की टेस्ट भी लागू तेबे अणार क्वांटिटी गोटे रखिबे। गैस रा फ्लेम को एकदम लो फ्लेम रे रखिकी ए सब जिनस को हमें प्रथमे गोटे पट साइड को पोड़ी होबा पई छाड़ी दबा आ गोटे पट साइड हल्का हल्का पोड़ी hi जिया परे आकु एमती मझिरे मझिरे उल्टेई की चारि पट साइड रो भलो भाबरे पोड़ी नपा। एठी निश्चिंत भाव आपण मन को ए प्रश्न आसुथिबो जे आम ए जिनस कंचा कहीं व्यवहार करबा नहीं पोड़ीकी देले हमको कौन लाभ मिलिबो। तो ए सब जिनस को पोड़ीकी देबा द्वारा कौन हम ना ए सब जिनस सहजरे हजम हो जिवो एथिरे थिबा औषधीय गुण भल भाबरे मिली परिबो एवं पेटर जला पड़ा समस्या मध्य कम हेबो आ ता सहित ठंडा काशरे शीघ्र आराम मिलिबो। ता सहित कंचा अदा कंचा हलदी और कंचा अँलार जो कड़ापणटा अच्छी सेटा कमिजिवो टेस्ट मध्य भल आसिबो। बास केवल आपण मानको गोटे अनुरोध जे ए सब जिनस को लो फ्लेम रे माने धीमी आंचर ही पोड़ीबे जहाद्वारा कि एरा सब बेनिफिट हमको मिल पारिबो। तो ये देखो ये सब जिनस भल भाव में पोड़ी गलानी तो आम गैस फ्लेम को ऑफ कर नपा। तापर ये मुझे गोटे प्लेट रे काढ़ी नहीं ये सब जिनस हल्का टिके ठंडा हो जावा परे आमे कौन करबा ना गोटे छुरी हेउ किंबा गोटे चामच साहाय्य यार सब चोपा को छड़े नपा। ये सब जिनस पोड़ी हो जावा परे बहुत नरम हो जाए से बहुत सहजरे चोपा छाड़ी जाए। एथिरे अदा ऐड करबा द्वारा हमको कौन बेनिफिट मिलिबो ना अदा शरीर को गरम रखिबारे सहाय्य करे काश कमे थाए नाक बंद होइतिले बा जाम होइतिले खोलिबारे सहाय्य करे ता सहित गलार जंत्रणा मध्य कमे थाए। ठीक सेमिति पोड़ा हळदी आम शरीर रे थिबा खराब बैक्टेरिया बा जीवाणु नष्ट करे गला फुलिबा एवं गलारे जंत्रणा हेले ताहाको कमे थाए ठंडा लागिबा एवं काश भल करे। पोड़ा अँला दबा द्वारा शरीर में रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाए नाकरू पानी बोहिबा को कमे थाए दुर्बलता दूर करे। ए सब जिनसर बास केवल एतिकी ही औषधीय गुण नुहे बहुत अनेक औषधीय गुण एथिरे भरी रही। आपण माने गूगल रे सर्च करी मध्य या विषय रे बा यार बेनिफिट को जानि परिबे। मो बास केवल आपण को शॉर्ट रे एमती कहि देउची नले वीडियो बहुत लॉन्ग हे जिवो। तो ये सब जिनसर चोपा को छड़े सारिबा परे आमे कौन करिबा ना सफा पानी रे याकू 2 ରୁ 3 थर भल भाबरे धोईकी नहीं आसीबा। सफा पानी रे धोइबा द्वारा या देहरे जहाँ भी पोड़ा चोपा गुड़ाक लागिथिबो सेटा इजिली क्लीन हो जिवो। एटी देखंतु ए सब जिनस को मु भल भाबरे धोई सारिबा परे पानी रु छाणीकी नहीं आसीची। तो एबे कौन करिबा ना ए सब जिनस को आमे टिके छोट छोट पीसेस रे काटी नबा जहाद्वारा कि जिते आम ग्राइंड करवा तो यहाँ सहजरे ग्राइंड हो यार गोटे फाइन पेस्ट बनिकी रेडी हो। अँलार भितर थिबा मंजी को आपण निश्चिंत भाव में बाहर करेंगे केवल आमर तार पल्प गुड़ाक तार जो साइड गुड़ाक अच्छे से गुड़ाक ही व्यवहार करवा।
एथिरे आमे जहाँ भी सब जिनस व्यवहार करबा सेथिरे कोनोसी भी साइड इफेक्ट न थाए। बास केवल आपनको गोटे कथार ध्यान रखिबार अछि, जदि आपण एई जो बटिका बा सिरप को जदि कोनोसी प्रेग्नेंट लेडी को दबा पई चाहुचंती तेबे सेथिरे अदा एवं हळदीर क्वांटिटी कम करि देबे, काहेकि ना अदा एवं हळदी बहुत गरम होई थाए। आपण चाहिले टोटल हळदी को स्किप मध्य करि परिबे। ए सब को काटी सारी भाबरे साइड रे रखि नबा। तापरे देखंतु मुनेची गोटे हेमदस्ता भितरे देई दबा दुईटी लवंग। लवंग गଳାର ଯନ୍ତ୍ରଣା କମାଏ, କାଶରେ ଆରାମ ଦିଏ ଆଉ ମୁହଁର ଜୀବାଣୁକୁ ନଷ୍ଟ କରେ। ତା ସହିତ ଆମେ ଦେଇଦେବା 6-7ଟା ଗୋଲମରିଚ ଦେବା ଦ୍ୱାରା ନାକ ଜାମ୍ ଥିଲେ ନାକ ଖୋଲିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ, ଛାତିରେ କଫ ଜାମ୍ ଥିଲେ କଫ କମେଇବ ଆଉ ଥଣ୍ଡା ଲାଗିଲେ ଆରାମ ଦେବ। ତାପରେ ଏବେ ଏଥିରେ ଆମେ ଦେଇଦେବା ଅଳ୍ପ କିଛି ତୁଳସୀ ଫୁଲ ବା ତୁଳସୀ ମଞ୍ଜି। ଆମେ କେବଳ ମଞ୍ଜିଟାକୁ ହିଁ ଏଥିରେ ଆଡ୍ କରିବା। ଏ ଯେଉଁ ନାଡ଼ ବା ଡେମ୍ଫ ଅଛି ସେଟାକୁ ବାହାର କରିନେବା। तुलसी मंजी दबा द्वारा कौन हम ना थंडा लगिबारे उपकार करिब, काश कमेइब, नाक बंद थिले भल करिब, श्वास नेबारे बा निश्वास नेबारे सहज हेब। एबे आमे कोन करिबा ना एई सब जिंस को छेचिकी याकु भल भाबरे गुंड करि नबा। एठी आपण माने गोलमरिच लवंग एवं तुलसी मंजीर क्वांटिटी को बिल्कुल भी अधिक नेबे नाही, अल्प परिमाण रे ही नेबे। एटी देखंतु ए सब जिनस को मु भल भाबरे छेचिकी याकु गुंड करि नेछि। तो एबे याकु साइड रे रखि नबा। तापरे आमे नबा गोटे छोट वाला मिक्सर ग्राइंडर जार आ ता भितरे आमे काटिकी रखिथिबा पोड़ा हळदी, पोड़ा अदा एवं पोड़ा अँला को देई दबा। ए सब जिनस भल भाबरे बाटी हेबा पई एतरे आमे 2 ରୁ 3 चम्मच पाखापाखि पानी देकी याकु चिकन भाबरे बाटिकी नै आसीबा। जदि आपण अधिक चॉकलेट बा अधिक बटिका बनेकी स्टोर करबा पई चाहुतिबे तेबे सब जिनस को अधिक क्वांटिटी रे नेबे। तो ये देखो या भल भाव में ग्राइंड करके नहीं आसी याकू जिते पारे से बहलिया बा काठुआ करके बाटिकी नहीं आसबे, कहीं जी आम बेसी पानिया कर नबा ताले कुकिंग प्रोसेस रे बहुत समय लगे। एबे हमें गोटे फैन गरम करी नबा। गैस रो फ्लेम को एकदम लो फ्लेम रे रखिबा आ फैन गरम हो जिबा परे एटी हमें ग्राइंड करी रखिथिबा हळदी अदा अँलार पेस्ट को देई दबा आ ताको लो फ्लेम रे ही भल भाव में एमती भाजी चलिबा, जहा द्वारा कि हळदी अदा एवं अँलार जहाँ भी पानी अच्छी सेटा टिके सुखी जिवो आ ए मिश्रणटा टिके ड्राई हो जिवो। तो एटी देखंतु ए सब जिनस बेस भल भाव में भाजी हो गलानी, पूरा ड्राई हो गलानी। आपको बारंबार गोलौथिबे जेमती पैन रो तळे एटा न लागि जाए से कथार भी ध्यान रखिबार अछि। जदि एटा पोड़ी जिवो ताले यार टेस्ट पितालिया लागिबो। तो ये भाव में भाजी हो जावा ये देखो मुझे किसी गुड़ जी आप अदा हळदी और अँलार क्वांटिटी मिसेकी नहीं थे ठीक से परिमाण रे ही गुड़ को देबे। ता सहित आम छेचिकी रखि गोलमरिच लवंग और तुलसी मंजीर ये जो गुंडटा को यही समय ही आड कर नबा। तापर ये सब जिनस को टिके भल भाव में मिसई नबा। मन रखु गैस रो फ्लेम को एकदम लो फ्लेम रे ही रखिबे, बिल्कुल भी मीडियम किंबा हाई फ्लेम रे रखिबे नहीं। तो ये देखो बारंबार आपको गोले चलवा द्वारा गुड़ा आमर ये सब जिनस सागर मिसिकी मेल्ट हवा स्टार्ट हो गलानी। तो ये भाव में मेल्ट होगला आम आपको लगातार गोले चलता कहीं जेहेतु ये हळदी अदा एवं अँलार पेस्ट को देचे ता सहित गुड़ देचे तो यहाँ बहुत जल्दी पैन रे लगी जाए से आपको लगातार गोले चली। तो ये देखिपे ये टी कन्सिस्टेन्सी बहलिया हाँक लगे। तो ये बहलिया हवा स्टार्ट होगा मात्र कि आम कौन करवा ना ये देदेबा गोटे छोट चामच घी दबा द्वारा गଳାର शुष्कता कमेइब, काशरे आराम देव, औषधर शक्ति बढ़ेब, शरीर को शक्ति देव, भीतर शरीर को मृदु और सुस्थ रखिब। घी देकी भल भाव में मिसई नबा आ तापरे देखिपारुथिबे यार कन्सिस्टेन्सी केते बहलिया हो जाइछि। जदि आप सिराप बनैबा को चाहूथिबे तेबे ए स्टेज रे ही गैस रो फ्लेम को ऑफ करि नेबे आ याकू ठंडा कला परे गोटे काच जार रे स्टोर करि नेबे। छोटठू बड़ पर्यंत समस्त को सिराप बनै कि दे परिबे। जेहेतु आज आम टैबलेट बनैबा सेथिपई याकू हमको आउ टिके बहलिया करिबार अछि। पाखापाखि आहुरी 5 ରୁ 10 मिनिट पर्यंत याकू लो फ्लेम रे कुक करिबार अछि। यार सिराप भी खाइबा पई बहुत टेस्टी लगी थाए। तो ये देखो 10 मिनिट पर्यंत लो फ्लेम रे आहुरी किछि समय पर्यंत याकू भाजिबा परे बा कसिबा परे एटा केते ड्राई हो गलानी। कड़ईर तल बेस रे बिल्कुल भी लागुनी, ता माने जे एटा परफेक्ट कंसिस्टेंसी। ए स्टेज रे हमें गैस रो फ्लेम को ऑफ करि नबा काहेकि ना एटा ठंडा हो जिबा परे आहुरी मध्य ड्राई हो जिवो बा बहलिया हो जिवो। सेथिपई ए स्टेज रे ही गैस रो फ्लेम को ऑफ करि नबा। याठो बेसी ओवर कुक कले एटा पितालिया लागिबो। तो ये देखो किसी समय पर्यंत या हल्का ठंडा हाँवाई छाड़ी देती और ठंडा हो देखिपे केमती गोटे डो फॉर्म को चली आसी। ए स्टेज रे माने जेतबेले कि नख उषुम थिबो से समय रे ही आमे फटाफट एथरो कैंडी बनैबा स्टार्ट करिबा बा टैबलेट बनैबा स्टार्ट करिबा।
ସେଥିପାଇଁ ଏସବୁ ଡୋକୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍କୁ ବାହାର କରି ନେଉଛି। ତାପରେ ହାତରେ ଟିକେ ଘିଅ ଲଗେଇ ନେଇଛି, ତେଲ ବି ଲଗେଇ ପାରିବେ ଆପଣ ଚାହିଁଲେ। ଆଉ ତେଲ କିମ୍ବା ଘିଅ ହାତ ହେଇକି ୟାକୁ ଏମିତି ଗୋଲ ଗୋଲ ସେପ୍ ଦେଇଦେବା, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି এটা ଦେଖିବା ପାଇଁ ବି ଆଖିକି ସୁନ୍ଦର ଲାଗିବ ଆଉ ଛୁଆମାନେ ବି ଖୁସି ଖୁସିରେ ଖାଇ ନେବେ। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ୟାକୁ ହାତରେ ବା ଆଙ୍ଗୁଠି ସାହାଯ୍ୟରେ ଟିକେ ଏମିତି ଫ୍ଲାଟ୍ କରି ନେବେ, ଯେମିତିକି ବଟିକା ଥାଏ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ସେପ୍ ଦେଇପାରିବେ। ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା, ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍ରେ କିଛି ଚିନି ଗୁଣ୍ଡ ରଖିଥିଲି, ସେଇ ଚିନି ଗୁଣ୍ଡରେ ଏଇ ବଟିକାକୁ ଟିକେ ଏମିତି କୋଟ୍ କରି ନେବା, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଏଟାକୁ ଅଧିକ ଦିନ ଆମେ ଷ୍ଟୋର୍ କରିକି ରଖିପାରିବା ଆଉ ଦେଖିବା ପାଇଁ ତ ଏମିତିରେ ବି ଭଲ ଲାଗିବ। ତ ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଆପଣଙ୍କ ହିସାବରେ এই ବଟିକା বা এই ଚକୋଲେଟ୍ର ସାଇଜ୍ ଛୋଟ ବଡ଼ କରି ରଖିପାରିବେ। ଆପଣ ଯଦି ଆହୁରି ଛୋଟ ବନେଇବାକୁ ଚାହୁଁଥିବେ ତ ଛୋଟ କରିପାରିବେ, ଆଉ ଯଦି ବଡ଼ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଥିବେ ବି ବଡ଼ କରିପାରିବେ, କିନ୍ତୁ ଏଠି ମୁଁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ସାଇଜ୍ର ହିଁ ରଖିଛି। এই ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ହିଁ ଆମେ ସବୁ ଚକୋଲେଟ୍ ବା ବଟିକାକୁ ବନେଇ ନେବା, ଆଉ ତାକୁ ବନେଇ ସାରିବା ପରେ ଚିନି ଗୁଣ୍ଡରେ ଟିକେ କୋଟ୍ କରି ନେବା। ଚିନି ଗୁଣ୍ଡ ବନେଇବା ବିଲକୁଲ ବି ମାନେ କଷ୍ଟ ନୁହେଁ, ଆପଣ ବାସ୍ କେବଳ ଗୋଟେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଜାର୍ରେ 4 ରୁ 5 ଚାମଚ ଚିନି ଦେଇ ଦିଅନ୍ତୁ ଆଉ ତାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଗୁଣ୍ଡ କରିକି ନେଇ ଆସନ୍ତୁ। ଆପଣଙ୍କ ଚିନି ଗୁଣ୍ଡ ବହୁତ ସହଜ ଉପାୟରେ ବନିକି ରେଡ଼ି ହେଇଯିବ। এই সেম ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ହିଁ ଆମେ ସବୁ ଅଦା ଚକୋଲେଟ୍ ବା ଆକୁ ବଟିକା ମଧ୍ୟ ଆପଣ କହିପାରିବେ, ୟାକୁ ବନେଇକି ରେଡ଼ି କରି ନେବା। ୟାକୁ ଆପଣମାନେ ଯେକୌଣସି ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ଡବା ହେଉ ବା କାଚ ଜାର୍ରେ ଷ୍ଟୋର୍ କରିକି ପାଖାପାଖି 6 ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରଖିପାରିବେ। ଛୁଆମାନେ ଔଷଧ ଖାଇବାକୁ ମନା କରୁଥିଲେ, ସେମାନଙ୍କୁ এই ଚକୋଲେଟ୍ ବି ବନେଇକି ଦେଇପାରିବେ, ସେମାନେ ଖୁସି ଖୁସିରେ ଖାଇ ନେବେ ଆଉ ଛୋଟଠୁ ବଡ଼ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଥଣ୍ଡା କାଶ କଫରୁ ତୁରନ୍ତ ହିଁ ରିଲାକ୍ସ ମିଳିଯିବ। ବଜାରରେ ମିଳୁଥିବା କେମିକାଲ ମିଶା କଫ୍ ସିରପ୍ ଏବଂ ବଟିକା ଠାରୁ এই ଘରେ ତିଆରି 100% ନ୍ୟାଚୁରାଲ ବଟିକା 100 ଗୁଣରେ ଭଲ। ଆଉ ତା ସହିତ ଏଇଟା 100% ନ୍ୟାଚୁରାଲ, ଏଥିରେ କୌଣସି ବି ସାଇଡ୍ ଇଫେକ୍ଟ ନାହିଁ। ତାହେଲେ ଆଜି ପାଇଁ ରହୁଛି, ବାଏ। ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆଉ ଏକ ନୂଆ ରେସିପି ସହିତ ଆଉ ଏକ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ।